नमस्कार दोस्तों, फिर दोबारा तन के सुख में एक और बीमारी जो श्रृंगार के रूप में साथ में रहती है, आपकी सुरीली आवाज़ की पहचान कराती है। उस बीमारी का नाम है खांसी। सोते हुए को जगा देती है, खुद को नहीं सोने देती है। कई दवाएं ली होगी, इसके लिए भी काढ़ा पिया होगा, सब कुछ करा होगा। इसके लिए भी मात्र एक चीज़ बिल्कुल परीक्षित, लेकिन यह है कि जब ये अपना घर बना ले, कितने दिन हुए इसको घर को बनाया अपने गले में, उसके हिसाब से काम इसको सज़ा देनी पड़ेगी। तो इस खांसी को भी ज़िंदगी भर के लिए भगाने के लिए कभी नहीं आए। उस शस्त्र का नाम है काली मिर्च। कई लोगों ने, आप कहोगे काली मिर्च, अरे हमने तो इतना लिया, चाय में दिन भर पीते हैं, ये पीते हैं, वो लेते हैं। फिर बात आती है कि चक्कू, तलवार वाले से चक्कू से नहीं लड़ा जाएगा। ये बीमारी मतलब आदतन है, ये बार बार घर ढूंढती, गला ढूंढती। इसको गला बहुत प्रिय है। इसको आप खांसते हो तो बड़ा आनंद आता है, इसको लगता है जैसे मैं म्यूजिक सुन रही हूँ, संगीत सुन रही हूँ। इससे भी बचने के लिए सिर्फ एक ही, दूसरा कुछ भी नहीं, और वो भी आपके घर में, कहीं बाहर निकलने की ज़रूरत नहीं है, किसी मेडिकल पे जाने की ज़रूरत नहीं है आपको। सिर्फ अनुभव करने के लिए, विश्वास नहीं, अनुभव करो आप। तो थोड़ा सा मैंने भी किए, काफ़ी टाइम तक किए, तो आप भी करो। अब काली मिर्च कैसे लेनी है, किस मात्रा में लेनी, बात यहीं आती है। फिर वापस आपको खांसी हुए कब, और कब याद आई आपको खांसी की मेरे खांसी हो गई। कई बार क्या होता है, खांसी चलती रहती है, अपन उसको नेगलेक्ट करते हैं, उसको ध्यान नहीं देते कि एक दो बार आती है। जो ही आपको अनुभूति और आपकी चेतना, उसका ध्यान उधर जाए कि यार खांसी चल रही बार बार, तो बस फिर काली मिर्च को आप ढूंढने चालू करो रसोई में। काली मिर्च नहीं हो तो उसको न्योता दो, कहीं से भी उसको मंगवाओ। और फिर उम्र के हिसाब से, छोटा बच्चा हो तो फिर उसके हिसाब से कम, 10 साल से कम उम्र के हो तो उसको 10 से 15 काली मिर्च, और इससे बड़े हों तो आप 20 आराम से मिर्च ले लो, और थोड़ा ही ज़्यादा हो तो आप 25 मिर्च भी ले लो। कुछ भी नुकसान नहीं होगा। कोई कहते ये हो जाता और ये हो जाता, कुछ नहीं होगा, क्योंकि वो इतना तो दुश्मन को मारने में ही वो बराबर हो जाएगा। जब लड़ते हैं तो दोनों का नाश होता है, उसका भी नाश होगा और काली मिर्च का भी नाश होगा। वो अपने ऊपर ले लेगी काली मिर्च। इसको धो और गले में एक साइड में रख लो, आप मुंह में एक साइड में, जेब के एक साइड में। बड़े प्यार से एक एक बुलाओ, एक बार में एक। उसको बिल्कुल आटे की तरह धीरे धीरे पीसो, बिल्कुल बारीक महीन, और नीचे उतारते जाओ। तो फिर आपको फिर दोबारा 25 काली मिर्च, यानी एक मेहमान के लिए एक बार, 2 मेहमान के लिए 2 बार, यानी कितने मेहमान आए उसके साथ, खांसी के साथ। कहीं कोई राय नहीं, आप खुद अपना मंथन खुद करेंगे कि भाई कितनी खांसी हो रही है। बाकी ये एक चीज़ है, विश्वास करना और वैसे भी प्रयोग करना, अनुभूति लेना, और खुद को लाभ हो। तो ईश्वर कहता है कि भाई मदद करो, दान दो, दान से वापस मिलेगा, मदद से आपको खुद मदद मिलेगी। तो फिर ये एक पुण्य काम भी करें अगर खुद को लाभ हो तो। थोड़ा सा कभी हम भी डॉक्टर हो गए, हम भी वैद्य हो गए, बताओ आप। नमस्कार।